नमस्कार दोस्तों, बिहार एसएससी टाइपिंग टेस्ट एवं रिजल्ट से जुड़ी अपडेट आ चुकी है। खुद बिहार एसएससी सचिव के माध्यम से अपडेट दी गई है। तो चलिए जानते हैं बिहार एसएससी टाइपिंग टेस्ट एवं रिजल्ट के बारे में बिहार एसएससी सचिव के द्वारा क्या कहा गया। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो आज के न्यूज़पेपर में ये अपडेट आई है जिसके माध्यम से कहा जा रहा है कि जुलाई से पहले नहीं निकलेगा बीएसएससी एग्जाम का रिजल्ट। इसमें आपको इंटर लेवल भर्ती एवं सहायक उर्दू अनुवादक भर्ती से जुड़ी अपडेट दी गई है। तो चलिए जानते हैं इस दोनों भर्ती से जुड़ी क्या अपडेट दी गई है। लॉकडाउन से राजभाषा सहायक उर्दू अनुवादक और सहायक उर्दू अनुवादक परीक्षाओं की उत्तर पुस्तिका का मूल्यांकन बीच में ही रुक गया है। इन परीक्षाओं का 2-3 माह पहले बीएसएससी ने आयोजन किया था और पिछले माह ही मूल्यांकन शुरू हुआ था। चूँकि इन तीनों परीक्षाओं में बैठने वालों की संख्या महज 3000 से 15000 के बीच थी, लिहाजा सब कुछ सहज गति से चलता तो इस माह के अंत तक रिजल्ट आने की संभावना बन रही थी। लेकिन इसी बीच 5 मई को लॉकडाउन की घोषणा हो गई और इसी के साथ इन परीक्षाओं की उत्तर पुस्तिका का मूल्यांकन भी रुक गया। अब यदि 25 मई के बाद लॉकडाउन हटा भी लिया जाता है तो जल्द इनका मूल्यांकन शुरू करना संभव नहीं होगा, क्योंकि मूल्यांकन कार्य में अधिकतर वरिष्ठ नागरिक लाए गए हैं। ऐसे में अब अगले माह के अंत से पहले मूल्यांकन शुरू नहीं हो पाएगा और जुलाई से पहले इन परीक्षाओं का रिजल्ट नहीं आ सकेगा। जून के अंत से पहले नहीं होगी प्रथम इंटर स्तरीय परीक्षा का टाइपिंग टेस्ट। प्रथम इंटर स्तरीय परीक्षा का टाइपिंग टेस्ट भी जून अंत से पहले नहीं हो पाएगी, जबकि यदि लॉकडाउन नहीं लगता तो इसे इसी माह ले लिया जाता। इसका लगभग 45,000 छात्र बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। अधिकतर पदों के लिए टाइपिंग टेस्ट जरूरी। करीब 13,000 पदों पर नियुक्ति के लिए ली गई परीक्षाओं के अधिकतर पदों के लिए टाइपिंग टेस्ट जरूरी है और मुख्य परीक्षा के अंकों के आधार पर चयनित 52,000 छात्रों में 45,000 को अंतिम चयन के लिए इसमें शामिल होना है। इनमें से लगभग 4.5 हजार छात्रों का फिजिकल टेस्ट भी होना है, इसमें भी देरी होगी। रिजल्ट जल्द देने का प्रयास। लॉकडाउन खत्म होने के बाद हम लोग टाइपिंग टेस्ट आदि का जल्द आयोजन कर लंबित परीक्षाओं का रिजल्ट जल्द देने का प्रयास करेंगे, लेकिन यह इस पर निर्भर करेगा कि कब लॉकडाउन हटता है और एक साथ या अलग अलग फेज में कैसे वापस लिया जाता है। ओम प्रकाश पाल, सचिव बिहार एसएससी। तो बिहार एसएससी का टाइपिंग टेस्ट यहाँ कहा गया है कि जून के अंत से पहले नहीं होगा, यानी कि आप मान सकते हैं कि बिहार एसएससी का टाइपिंग टेस्ट जुलाई में ही होंगे। और यह साफ कहा गया है कि 52,000 छात्रों में से 45,000 छात्रों को अंतिम चयन के लिए इसमें शामिल होना है, यानी कि आपको टाइपिंग टेस्ट में 45,000 कैंडिडेट को बुलाया जा सकता है। तो जब टाइपिंग टेस्ट के लिए शॉर्टलिस्ट कैंडिडेट का रिजल्ट जारी किया जाएगा तब सभी को पता चल ही जाएगा कि कितने कैंडिडेट को बुलाया जाता है।